बहनी गैस सिलेंडर ना मिलता है। मोदी जी मतलब तोरे राज में हमेशा हम औरतन के सजा मिले है? सोना मांग मोए कुछ नहीं बोले, संतोष कह के रह गया। हम कहे जाए छोड़ा, लेकिन अब गैसो सिलेंडर न मिले है? आदत आखिर तू ही पकड़वाया ना गैस सिलेंडर खाना बनवाओ के, फिर ही बांट गैस सिलेंडर। जब हमारे तक आदत हो गया हमेशा गैस सिलेंडर खाना बनवाओ के, तो फिर बंद कर दी है? अमेरिका और इजराइल की लड़ाई होता है तो हम औरतन काहे सजा मिलता है? हमारे से काहे पीस जाता है?